दोस्तों 3 ऐसे पिस्टल जिनको लेना कोई बड़ी बात नहीं मगर उसको चलाना हर किसी की बस में नहीं। नंबर 1 डेजर्ट ईगल। दोस्तों ये गन आपको देख रहे हैं यहाँ पर इस वीडियो में आप देख सकते हो, ये इंतहाई ज्यादा जोर लगाते हैं पीछे की तरफ, बार बार इसे कोई नहीं कर सकता। कभी कभार तो ये पीछे की तरफ लोगों का मुंह भी तोड़वा सकती है। नंबर 2 यूएसबी। इनको भी चलाना कोई मामूली सी बात नहीं है, यहाँ पर ये भी इतना जोर कर लेते हैं पीछे की तरफ कि ये भी आपका मुंह तोड़ सकता है। बस दोस्तों M500 की गोली इतने खतरनाक है, यहाँ पर ये ऐसा कर लेता है जैसे कि कोई टेबलेट जो है ना पानी में डालकर वो खत्म हो जाता है। इस तरह से ये गोली भी जिस पेनिट्रेटिंग टारगेट में पड़ जाता है वो बिल्कुल इसके अंदर खत्म हो जाता है। मतलब